السلام عليكم. امرأة روانة ده دي متعلق متعلق كسرت هي بس تراجع څنګه سر تاسو بقى وايي هغه جناب څه به کوو چې خسر سعيدة دونت وري اباوت ذا پیپر پوه شو اچھا کنه. ها صحیح شو سر او لاسټ ټایم وی ور ډسکسینګ اباوت ذا تاسوشه مینجمنٹ اینڈ ایڈمنسٹریشن متعلق مونږه کړو کنه. وی ڈسکسڈ اباؤٹ مینجمنٹ اینڈ ایڈمنسٹریشن دا ڈفرنس بٹوین دا کمپیریٹو کمپیریزن بٹوین ایڈمنسٹریشن اینڈ مینجمنٹ دی کې تاسو وګورئ کنه چې کوم زموږ کورس دی کنه. زه تاسو خیم چې فسٹ آف آل ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن میننگ کانسیپٹ اینڈ اسکوپ آف ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن آبجیکٹیوز آف ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن کلاسیفیکیشن آف ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن بیسس آف ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن دین دا ایجوکیشنل مینجمنٹ میننگ کانسیپٹ ایجوکیشنل پلاننگ ایجوکیشنل آرگنائزیشن ایجوکیشنل سپرویژن ایجوکیشنل کنٹرول تھرڈ leadership in education administration meanings are there and concept of leadership leadership traits leadership behavior or leadership dynamics next come theories of motivation bas ta so da di dre che kam de kabu kai aur di dre ke che kam de inshallah to ka che have taken few classes aur nan dream ka sarvam class da kana only you only you prepare the educational administration education management or leadership in educational administration chikshu kana ji sahi shat sir ha da sir ta sir da screen band kada ga upload vi no sahi bhai asal ke di pata nahi sir ji di khuda bandagan di gana di yo she kai bal na kai yo she kai bal na kai pakar da ch di pakde o sare tale tale de جے او بے راضی راضی او پتہ نہ لگی چ اس کم دے تلے دی دی تا سوائے جے لکا یو ہیو ٹو مینج اٹ پراپرلی تر سو پورے صحیح مینجمنٹ نہ دے شے کنا اگ پورے دا شے نہ نکی او جی بالکل کمی بیشی وہی تا سودا جے کم شے نہ مکے ویلی دی اگ ساس تو یاد دی کنا سر ہاں the basis of educational administration lagua hai sir da kum kum bhi sir basics of educational administration da de gram che education sir bhai basic study what is education what is the meaning of na sir basis u khom sir ha basis da gadi kana basics of education basics da di che how can you be define education आप एजुकेशन को कैसे डिफाइन करते हैं. व्हाट इज एजुकेशन. एजुकेशन है क्या. वो कल का अगर पिछले लेक्चर में आप थे तो उसमें मैंने आपको तफसील से बता दिया था कि भाई एजुकेशन क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, मैनेजमेंट क्या है. उसका मैंने कंपैरिजन भी आपको बता दिया था कि भाई ये एजुकेशन क्या है, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन क्या है. इन सारी चीज़ों का मैंने आपको बता दिया था कि भाई इनमें कंपैरिजन कैसे हो सकता है और इनको जो है वो आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं. तो ये बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों के आप बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझें. बेसिक कॉन्सेप्ट समझने के बाद आप जो है चीज़ों को वो सही तौर पे आप आगे पीछे कर सकते हैं. नेक्स्ट लास्ट टाइम वी वर डिस्कसिंग अबाउट एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन कंपैरिजन और उनका एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट का हम वो पढ़ रहे थे कि एजुकेशनल मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. अब हम पहुंचे थे मैनेजमेंट क्या है. व्हाट इज मैनेजमेंट. डिफरेंस बिटवीन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑन द बेसिस ऑफ फंक्शंस. ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी. अगर आपको इसके जो है नोट्स मिले हैं या नहीं मिले तो आज मैं फिर आमिर साहब से कह देता हूँ कि भाई इनके नोट्स उनको पहुंचा दे. मिले हैं आपको या नहीं मिले.
नो सर क्या है इसमें और ये सारी चीजें तसम मिलाव शवी दी एजुकेशन दी मुतालिक दागा नस न जी सर एजुकेशन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन नदी मिलाव शवी नदी में दस ना सर मुंतब वो सबसे पहले आप वो मैं फिर आपको दोहराई देता हूँ इन नटशेल इसके ऑब्जेक्टिव हमारे कोर्स के क्या हैं एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट के क्या है इसमें यह है कि एक्सप्लेन द मीनिंग एंड फंक्शंस ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन इसके मकासद क्या हैं मीनिंग्स क्या हैं डिस्क्राइब ये मैं आपको ये भी बताया था कि किसी किस्म के क्वेश्चन कुड बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन डिस्क्राइब एंड एनालाइज द स्ट्रेंथ एंड वीकनेस ये स्वॉट की बात मैंने आपको की थी अगर आप मौजूद थे डू यू रिमेम्बर इट SWOT means strength, weakness, opportunities and threats. ये एक analytical method है जिसमें आप किस चीज की कमी बेशी आप बता सकते हैं मिसाल तौर मैं कहता हूँ कि वो एक अच्छा आदमी है वो एक आदमी है और फिर उसे SWOT अगर आप उसकी करना चाहें या मैं कहता हूँ कि वो अच्छा इदारा है कुरुतबा एक अच्छा इदारा है इसकी SWOT जब मैं करता हूँ तो इसमें स्ट्रेंथ देते हैं कि इसमें जो अच्छे टीचर्स हैं अच्छा करिकुलम है अच्छी लैब है अच्छा जो है क्लास अरेंजमेंट है ये इसकी स्ट्रेंथ हो गई समझ गए और डब्ल्यू क्या है वो वीकनेस वीकनेस की क्या है मिसाल के तौर पर वीकनेस ये हो सकती है कि क्लास अरेंजमेंट अच्छा नहीं है टीचर्स टाइम पे नहीं आते या कॉम्पिटेंट टीचर्स नहीं है ठीक है वीकनेस एस डब्ल्यू ओ अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं कि इसको कैसे अच्छा बनाया जा सकता है ये आप लिख लें स्वॉट क्योंकि स्वॉट जो है आप अमूमन जब भी आप एनालिसिस करेंगे तो आप स्वॉट कहीं भी सोसाइटी में किस चीज़ की आप एनालिसिस करेंगे तो आप स्वॉट मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं एस डब्ल्यू ओ टी स्वॉट स्वॉट एनालिसिस इस किस्म के बहुत से सोशियो इकोनॉमिक किस्म की चीज़ें में हैं जिसको हम मुख्तलिफ नाम देते हैं तो अब कोर्स के ऑब्जेक्टिव ये हैं एक्सप्लेन द मीनिंग एंड फंक्शन ऑफ द एजुकेशन मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है कि भाई मीनिंग फंक्शन ये पिछले लेक्चर आप मौजूद थे उसमें ये सारी चीजें मैंने अब बताई थी आपको वर यू देयर आर नॉट यस सर तो ये सारी चीजें आपने लिखी नहीं है ये सारी चीजें मैंने पहले आपको बता दी थी कोर्स ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं एक्सप्लेन द मीनिंग एंड फंक्शन ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है इसके अलावा दूसरा सवाल इसका यह है ये कोर्स के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं डिस्क्राइब एंड एनालाइज द स्ट्रेंथ एंड वीकनेस ऑफ मेन थ्योरीज एंड मॉडल्स ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट इन पाकिस्तानी एजुकेशनल सिस्टम पाकिस्तानी एजुकेशनल सिस्टम में ये इसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस मतलब हम कहते हैं कि पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम कैसा है आप इसमें कहते हैं कि भाई मतलब स्कूल का कहते हैं यूनिवर्सिटी का कहते हैं क्लास का कहते हैं तो उसकी स्वॉट करें एस डब्ल्यू ओ टी फिर बार बार मैं आपको कहता हूँ एस मीन स्ट्रेंथ डब्ल्यू मीन वीकनेस ओ मीन अपॉर्चुनिटीज एंड टी मीन थ्रेट्स ये आप लिख लें अपने पास स्वॉट एस डब्ल्यू ओ टी स्वॉट एनालिसिस स्ट्रेंथ किसी भी सोशल सिस्टम में किसी भी इकोनॉमिक सिस्टम में उसकी स्वॉट की जा सकती है मसलन एजुकेशन इदारा है क्लास है कुछ भी है तो हम उसको कहते हैं कि इसकी स्वॉट करें भाई उसको आप देखेंगे भाई इसलिए अच्छी है अच्छा है या कि भाई इसमें कॉम्पिटेंट टीचर्स हैं क्लास का अच्छा अरेंजमेंट है इसमें जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर है ये सारी चीज़ें इसकी स्ट्रेंथ आ जाएगी वीकनेस ये है कि वीकनेस ये हो सकता है कि भाई क्लासें रेगुलर नहीं हैं आप समझिए ना तो ये इसको हम वीकनेस कहते हैं या हम ये भी कह सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर सही नहीं है ये वीकनेस है अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं कैसे अच्छा किया जा सकता है कि भाई इसमें मुख्तलिफ टीचर्स अच्छे अच्छे लाए जाएं ट्रेंड टीचर हूँ और दोज हु नो द मेथड ऑफ द टीचिंग इसको हम कहते हैं अपॉर्चुनिटीज़ हैं थ्रेट्स क्या हैं कि इस चीज़ को कौन सी चीज़ ख़राब कर सकती है मसलन ये है कि एडमिनिस्ट्रेशन इज़ नॉट कॉम्पिटेंट या उसको हम ये कह सकते हैं कि हाँ मैनेजमेंट इज़ नॉट अप टू द मार्क ये सारी चीज़ें जो है मैंने आपको बताई थी अब इसमें डिफरेंस एंड सिमिलरिटी बिटवीन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन इसकी असेसमेंट अब सबसे पहले मैं आपको फिर
पिछले वाला लेक्चर दोहरा ही देता हूँ. अब सक्सेसफुल ऑपरेशन ऑफ स्कूल डिपेंड एंटायरली ऑन इट्स मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. कोई स्कूल है, इदारा है, यूनिवर्सिटी है, तो उसमें सबसे अच्छा वो होगा जहाँ जो है जिसकी मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम अच्छा होगा. इंटायरली डिपेंड ऑन इट्स मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. पहली बात ये है, ये जो मैंने आपको बताया है कि भाई ये पहला सवाल जो मैंने आपको बताया है कि भाई उसमें जो है ये एक्सप्लेन द मीनिंग एंड फंक्शन ऑफ एजुकेशन मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्क्राइब एंड एनालाइज द स्ट्रेंथ एंड वीकनेस ऑफ द मेन थ्योरीज एंड मॉडल ऑफ एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन. तो अब इसमें हम ये देखते हैं कि भाई सबसे पहले ये है कि अच्छी ऑपरेशन उस या अच्छा निज़ाम उस वक्त चल सकता है जब आपके यहाँ मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी हो. मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन सक्सेसफुल ऑपरेशन ऑफ एनी यूनिवर्सिटी और द इंस्टीट्यूशन डिपेंड्स ऑन इट्स मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. दूसरा ये है, एजुकेशनल मैनेजर एंड एडमिनिस्ट्रेटर प्रोवाइड इंस्ट्रक्शन लीडरशिप एंड मैनेज द एक्टिविटीज एंड रिसोर्सेज इन स्कूल कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज. तो एजुकेशन मैनेजर और एडमिनिस्ट्रेटर जो है ये क्या करते हैं, ये इंस्ट्रक्शन. अब मसलन मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपको इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ, इंस्ट्रक्शन लीडरशिप, और उसमें जो है एक्टिविटीज. अब मसलन कंप्यूटर आप पे आपके आके आपको बताना है कि भाई कैसे ये चीज़ें चलती हैं. तो एंड एक्टिविटीज एंड रिसोर्स इन द स्कूल कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज. अच्छा, इसके बाद आते हैं कि स्कूल मैनेजमेंट है एंड एडमिनिस्ट्रेशन. इसके बाद ये क्या होता है, व्हाट इज स्कूल मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन. सेट ऑफ एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स, मसलन कोई पॉलिसी है, कोई प्रोग्राम है, तो ये इसमें स्टैंडर्ड एजुकेशन स्टैंडर्ड्स और उसके मकासद क्या एंड गोल. नंबर टू, एस्टेब्लिश द पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स रिक्वायर्ड टू अचीव देम. उसमें आपने ये करना है कि किस किस्म की पॉलिसी चलानी है और किस किस्म का जो है तरीक़ाकार करना है ताकि अपने मकासद को हासिल किया जा सके. टू एस्टेब्लिश द पॉलिसीज एंड प्रोसीजर रिक्वायर्ड टू अचीव देम. तीसरे नंबर पे आता है सपोर्ट टीचिंग एंड नॉन टीचिंग स्टाफ. उसमें आ जाते हैं आपके टीचर्स हैं. ये सारी चीज़ें मैंने पिछले लेक्चर में दोहरा दी थी, आपको बताई थी और फिर आप आज दोहरा रहा हूँ उसको. अब सपोर्ट टीचिंग एंड नॉन टीचिंग स्टाफ, उसमें टीचर्स, लाइब्रेरियंस, टीचर्स जो हैं ये जो है टीचिंग स्टाफ हो गया, लाइब्रेरियन एंड लेबॉरेटरी टेक्नीशियन जो हैं ये स्टोर कीपर हैं या सेक्रेटेरियल स्टाफ है. सेक्रेटेरियल स्टाफ ये होता है कि मसलन क्लर्क होते हैं जो टाइपिंग करते हैं, या मिसाल के तौर पर ये सारी चीज़ें, या मसलन कोई और दूसरी हेल्पफुल चीज़ें हैं वो आपको देते हैं, तो उसमें ये सारी चीज़ें आ जाती हैं. अब स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजर मॉनिटर स्टूडेंट्स एजुकेशन प्रोग्रेस. एडमिनिस्ट्रेशन क्या करते हैं कि उसमें जो है वो स्टूडेंट्स की प्रोग्रेस को मॉनिटर करते हैं. मिसाल के तौर पर हम आपसे जब इम्तिहान लेते हैं, या आपको पिछले दिन मैंने कहा था कि हम आपको असाइनमेंट